ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವಲಿಂಗಾಯ ನಮಃ ವಿಶ್ವಗುರು ಜಗತ್ತಿನ ಮೊಟ್ಟ ಮೊದಲನೇ ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಸ್ಥಾಪಕರೂ ಆಗಿರತಕ್ಕಂತಹ ಮಹಾತ್ಮ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನು ಭಾರತ ದೇಶ ಸ್ವತಂತ್ರವಾದ ನಂತರ ಭಾರತ ಸಂವಿಧಾನದಲ್ಲಿ ನಿರ್ಮಾಣದಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯಸ್ಥರಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಭಾರತ ರತ್ನ ಡಾಕ್ಟರ್ ಬಿ ಆರ್ ಅಂಬೇಡ್ಕರ್ ಮಹಿಳಾ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಆತ್ಮಜ್ಞಾನವನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಆತ್ಮಬಲವನ್ನು ನೀಡಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ವಿಶ್ವ ಜ್ಯೋತಿ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿರವರನ್ನು ಸಕಲ ಶರಣರನ್ನು ಎನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತಾ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಸಾಯಂಕಾಲದ ಬಸವ ನಾಡು ಶರಣರ ನಾಡು ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣ ಭೂಮಿಯಿಂದ ಇಡೀ ಭಾರತೀಯರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಶರಣ ಒಂದು ನಿಜ ಶರಣ ಅಂಬಿಗರ ಚೌಡಯ್ಯನವರ ವಚನ ಬಡತನಕ್ಕೆ ಉಂಬುವ ಚಿಂತೆ ಉಣಲಾದರೆ ಉಡುವ ಚಿಂತೆ ಉಡಲಾದರೆ ಇಡುವ ಚಿಂತೆ ಇಡಲಾದರೆ ಹೆಂಡಿರ ಚಿಂತೆ ಹೆಂಡಿರಾದರೆ ಮಕ್ಕಳ ಚಿಂತೆ ಮಕ್ಕಳಾದರೆ ಬದುಕಿನ ಚಿಂತೆ ಬದುಕಾದರೆ ಕೇಡಿನ ಚಿಂತೆ ಕೇಡಾದರೆ ಮರಣದ ಚಿಂತೆ ಇಂತಿ ಹಲವು ಚಿಂತೆಗಳಲ್ಲಿ ಇರುವವರನ್ನ ಕಂಡೇನು ಶಿವ ಚಿಂತೆ ಶಿವಧ್ಯಾನ ಶಿವಜ್ಞಾನದಲ್ಲಿ ಇರುವವರನ್ನ ನಾನು ಒಬ್ಬರನ್ನ ಕಾಣೆ ಎಂದಾತ ನಮ್ಮ ನಿಜ ಶರಣ ಅಂಬಿಗರ ಚೌಡಯ್ಯ ಇಸ್ ವಚನ ಕ ಭಾವಾರ್ಥ ಕ್ಯಾತ ಇನ್ಸಾನ್ ಜಿ पेट से पैदा होने के बाद में एक दो तीन साल तक चार साल तक उसे कुछ मालूम नहीं रहता एक भगवान के स्वरूप में रहते हैं हम सब लोग जैसा जैसा बड़ा होते गए होते गए जो बुरे लोगों के संग में बैठकर अच्छा इंसान इंसानियत का विचार को भूल जाते तो तब वो इंसान क्या है गरीबी आया तो जीने का फिकर बड़ा तने के चिंता जब गरीबी आया भूख का चिंता उड़ा लादरे उड़ू चिंते कपड़े फट गए कपड़े लेना उड़ा लादरे इडुआ चिंते कुछ मेहनत करके कमाने का जमा करने का फिकर जमा कर ले बड़ा हो गए डेरा चिंते शादी कर लेने का फिक्र अगर शादी हो गए अगर दो चार साल बच्चा पैदा नहीं हुआ तो उसका फिक्र अगर अचानक फिर बच्चे हो गए तो फैमिली को कैसा चलाना क्या नहीं उसका फिक्र बदू का आदर केड़ चिंते फिर सब हो गए फैमिली बड़ा हो गए बच्चे किधर गए किधर से आए कैसा करेंगे इसका फिक्र बदुक न बदुक आदरे केड़ न चिंते केड़ा आदर मरण चिंते लास्ट में जब बुढ़ा हो गए कब जाते की, कब रहते की, इसका फिकर हा? इतना सब फिकर में ही जिंदगी से गुजर के लास्ट एक दिन ऐसी जा रही लेकिन जिस मालिक ने हम सबको बनाया बनाकर इन पंच इंद्रियों से दुनिया दिखा रहा है ना ये अंदर का मालिक को याद किया बगैर ऐसा ही आए ऐसा ही चले गए ना बोलकर एक बसवन्नाथ जी का अनुभव मंडप के अंदर जो नाव चलाते अंबिगर चौड़े का वचन होता है तो मैं इस शाम के टाइम पे एक दो चार सेकंड आंख मूझ कर मैं अपना डायरेक्ट हमारे बसवा कल्याण की शरणों ने भगवान का कनेक्शन डायरेक्ट यहाँ से यहाँ दिए बाहर मानव निर्मित किसी जगह पे जाकर सर पटकने का जरूरत नहीं अंदर दिल साफ और याद करो धन्यवाद बोलो बस डायरेक्ट मालिक का दर्शन होता है यह शिकायत है बसवा कल्याण के सेवन हंड्रेड सेवेंटी शरणों ने वन लैख सिक्स थाउजेंड शरणों ने अब ये वचन के अंदर आम बिगड़ छोड़ लिया तो अब एक आधा मिनट ध्यान करेंगे अंदर का मालिक को धन्यवाद कहेंगे जब तक इस जिंदगी में जिंदा जिंदा रहते ना तब तक हर दिन याद करके जीना है और जिस दिन जाना है ना उस दिन खुशी से जाना है रोते जाने का नहीं है ये शिकायत हमारे बसवा कल्याण के शरण ने इस तरह आप कितना टाइम पर तक भी ध्यान कर सकते हैं जैसा आपको सहूलत मिलता वैसा तो ऐसा रहने से हमारा रोज़ जिंदगी में क्या भी टेंशन है बीपी है शुगर है ऐसे बहुत सारे बीमारियों से बचा सकते हैं और बिल्कुल शांत ज़िंदगी जी सकते हैं ये होता है मैं भी मुझे भी मालूम नहीं था ऐसे वचन पढ़ने के बाद में मैं थोड़ा प्रयोग करके देखा छब्बीस साल पहले तो तभी तो इसका विचार जो हम समझ गए वो दूसरों के भी बांटना हमारा फर्ज होता है इसके वजह से मैं शर्मों का वचनों का वीडियो करता हूँ रोज़ रोज़ जैसा दिमाग में एक नया नया विचार आया तब तब एक को चल तो आप सबको अगर दिल को लगा मन को लगा तो भारत देश के अंदर रहने वाले एक सौ पैंतालीस करोड़ वन हंड्रेड फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ लोगों को ऐसा विचार बांटने का काम कीजिए यही असली भगवान का पूजा होता है यही एक बहुत बड़ा पुण्य का काम होता है इतना मैं बोलकर लास्ट में, में दसवा कल्याण की जमीन से एक बार सभी मेरे भारतवासियों को मैं सर चुका कर शरण करता हूँ